सीलिंग फैन वाइंडिंग मशीन से दोस्तों न्यू स्टार्टर के साथ न्यू वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। 6 कॉइल दोस्तों इसमें डाले हुए हैं। 36 लाख स्टार्टर है, सीरीज कनेक्शन है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। एक से एक कनेक्शन है। तो दोस्तों आखिर में ये 2 वायर स्टार्टिंग की बच गई हैं, 1 2। तो दोस्तों अब इसकी स्टार्टिंग कनेक्शन हम डालने लगे हैं। तो सॉरी दोस्तों, अंदर रनिंग स्टार्टर डाले हुए हैं। ये जो कॉइल हैं बाहर स्टार्टिंग होती है। तो दोस्तों सीलिंग फैन वाइंडिंग मशीन को ऑटो पे रखा हुआ है। एक दफ़ा लाइट इधर ग्लो करेगी, एक दफ़ा इधर ग्लो करेगी। तो 350 टन दोस्तों ये सेलेक्ट किए हुए हैं हमने, ये आपके सामने है, ये 350 टन। तो दोस्तों तार मैंने 30 नंबर लगाई हुई है, ये चाइना कॉपर। तो इसको वाइंड करने का तरीकाकार आज बयान करेंगे दोस्तों। आपसे दरख्वास्त है वीडियो पूरी देखें। टॉप टू टॉप कनेक्शन करेंगे। 1 से 3 का कनेक्शन है, 36 लाट स्टेटर है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पहला कॉइल डालते हैं। 30 नंबर चाइना कॉपर तार हमने लगाई हुई है इसके अंदर, और छोटी डाई लगाई है 36 नंबर की स्टार्टिंग की। पहला कॉइल दोस्तों आपके सामने ये डाल रहा है इसके अंदर। दोस्तों ये हो गया पहला कॉइल हमारा। टर्न थोड़े ज़्यादा है दोस्तों, हम टर्न को 20 टर्न जो है वो कम करेंगे क्योंकि तार बाहर आ रही है। तीन 330 कर लेते हैं दोस्तों। तार को स्लॉट के मुताबिक पूरा आना चाहिए। अजान हो रही थी दोस्तों, इसे वीडियो ब्रेक की थी। तो दूसरा कॉइल दोस्तों स्टार्ट कर रहे हैं अभी। 30 टन दोस्तों किए, 20 टन बाहर आ रहे थे। आपके सामने तार थोड़ी सी बाहर निकली है, इसलिए 20 टन हमने कम कर दिए हैं 30 नंबर चाइना कॉपर तार से। ये देखें दोस्तों बिल्कुल करेक्ट बैठा ही अभी सेट जो है इसके अंदर। जो दोस्त इस काम को सीखना चाहते हैं उनसे दरख्वास्त है कि वीडियो पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। छत्तीस लाख स्टेटर है, 6 कॉइल अंदर हैं, 12 कॉइल बाहर पड़ेंगे। 36 स्लॉट दोस्तों मतलब ये होता है, स्लॉट इनको बोलते हैं, ये जो सुराख हैं इसके अंदर। टोटल ये 36 स्लॉट है। 36 स्लॉट में दोस्तों 6 कॉइल अंदर, 12 स्लॉट अंदर हैं, 24 स्लॉट बाहर हैं। 12 कॉइल मतलब बाहर पड़ेंगे, 6 अंदर बढ़ चुके हैं। कॉइल कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट करते हैं। 30 नंबर चाइना कॉपर तार लगी है दोस्तों स्टार्टिंग में। रनिंग में हमने 32 नंबर तार लगाई है। अंदर वाले जो कॉइल है उनको रनिंग बोलते हैं, बाहर वाले दोस्तों स्टार्टिंग बोलते हैं। सीलिंग फैन स्टेटर को सीलिंग फैन वाइंडिंग मशीन से वाइंड करने का तरीका आपके सामने।
वीडियो पूरी वॉच किया करें दोस्तों। सीलिंग फैन वाइंडिंग मशीन से दोस्तों फ़ायदा ये होता है सीलिंग फैन को वाइंड करने का कि आपका सेम टू सेम डेटा जो है कंपनी जो डालती है उसी डेटे पे पंखा दोबारा रिवाइंड हो जाता है, उसी लाइफ के हिसाब से ये चलता है। जो हाथ वाली वाइंडिंग है दोस्तों, हाथ से पंखा बाज़ दफ़ा सही वाइंड नहीं होता, कॉइल ऊपर नीचे हो जाते हैं, बड़े छोटे हो जाते हैं। इसलिए सीलिंग फैन वाइंडिंग मशीन से पंखा को वाइंड अगर हुआ हो तो वो बेहतरीन, स्पीड भी अच्छी होगी, उसमें जोड़ भी नहीं लगेंगे और देर पर चलेगा। आखिर में दोस्तों इसकी 4 लीडें बच जाती हैं, रनिंग की 2 बचती हैं, 2 स्टार्टिंग की बचती हैं, उनको हम यहाँ से बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों जो लीडें 4 निकलती हैं उसमें 2 रनिंग स्टार्टिंग की जो आपस में कॉमन हो जाती हैं और 2 जो पीछे बचती हैं वो कैपेसिटर की हो जाती हैं। आपके सामने दोस्तों एक भी जोड़ नहीं आया इसके अंदर। यही चीज़ अगर हाथ से करते तो इसमें कम से कम 10-12 जोड़ आ जाने थे। दोस्तों आखिरी 2 कॉइल रह गए हैं, एक मैं डाल रहा हूँ, एक इसके बाद रह जाएगा। तो आप देख सकते हैं 12 कॉइल हमारे बाहर मुकम्मल हो जाएंगे, 6 अंदर पड़े हुए हैं। ठीक है दोस्तों, रनिंग अंदर है, स्टार्टिंग बाहर है। रनिंग में दोस्तों हमने दोबारा से बता देता हूँ, 32 नंबर तार से 6 कॉइल में हमने डाले हैं, 650 टन डाल रहे हैं हर चक्कर में। तो सीरीज़ कनेक्शन अंदर हुआ है 6 कॉइल में, बाहर स्टार्टिंग है ये जो मैं कर रहा हूँ, ये स्टार्टिंग कनेक्शन है। तो टॉप टू टॉप कनेक्शन है, एक दफ़ा मशीन उधर घूमती है, एक दफ़ा इधर घूमती है। तो 330 टन दोस्तों मैं बाहर दे रहा हूँ 32 नंबर चाइना कापर तार से। आखिरी कॉइल है दोस्तों, आपके सामने ये डाल रहा है। तो आपने देखा जो वाइंडिंग मशीन से कितना सिंपल और सादे तरीके से ये पंखा वाइंड मैंने किया है। तो आपसे दरख्वास्त है कि चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी आने वाली मज़ीद वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहे। तो दोस्तों अभी इसके अंदर हम पेपर डालेंगे बाहर इस तरफ। जी तो दोस्तों ये आप फैन देख सकते हैं, इसके अंदर मैंने पेपर डाल चुका हूँ, ये आप देख रहे हैं, ये सारा मुकम्मल हो चुका है। तो जैसे कि आपको बताया था इसके अंदर से 4 वायर बाहर निकलेंगी, तो ये आप देख सकते हैं ये 4 वायर मैंने निकाल ली हैं। तो दोस्तों इसमें जो नीले कलर की हैं ये रनिंग अंदर वाली हैं, ये जो रेड कलर की हैं ये स्टार्टिंग ये वाली हैं। तो दोस्तों इसको मैं चेक कर चुका हूँ तो मुकम्मल तौर पे ये ठीक हो चुका है। तो दोस्तों आप सिंपल इसको हम 2 रनिंग स्टार्टिंग की एक वायर को हम आपस में कॉमन करेंगे, इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे, ऊपर से इसके साथ 220 का एक तार लग जाएगी। तो दोस्तों ये जो 2 वायर पीछे बचेंगी ये कैपेसिटर की होंगी, कैपेसिटर के साथ दोस्तों लगेंगी। तो एक तार 220 की यहाँ लग जाएगी, एक कैपेसिटर के इस सिरे पे लग जाएगी, जो स्टार्टिंग की वायर होगी उस तरफ लग जाएगी। तो दोस्तों इस तरह ये पंखा मुकम्मल होता है। आपसे पूरी वीडियो शेयर की है मशीन पे वाइंड करने का तरीका। आपसे गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकॉन दबा दें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।